क्या आपको सुबह उठते साथ ही नाक से पानी बहना और छींकों का मसला हमेशा रहता है, या आपको इस किस्म की एलर्जी रहती है? याद रखिएगा, ये एलर्जी तो बिल्कुल होती है, मगर उसके साथ साथ ये दिमाग की गर्मी की निशानी है। आहिस्ता आहिस्ता आपका दिमाग इतना कमजोर हो जाता है कि जिसकी बिना पे आपके दिमाग से रतूबात की ज्यादती की बिना पे नाक से पानी बहना शुरू हो जाता है। इस बिना पे आपको छींकों का मसला और बतदरीज हमेशा आपको जुकाम की शिकायत रहती है। जिनको छींकों का मसला ज्यादा रहता है, ये अलामत है दिमाग की गर्मी की। दिमाग से जितनी रतूबात आपकी निकलेंगी, उतना ही आपका दिमाग कमजोर होता जाएगा। आप नजला जुकाम के पेशेंट बनते जाएंगे। उसके साथ साथ आपकी इम्यूनिटी जो सी है वो लूज होगी। उसके साथ आपके मौसमी तगैयरात की बिना पे आपको फौरन जो सा है नजला जुकाम खांसी रहना शुरू हो जाएगा। छींकें, नज़ला ज़ुकाम ये हमेशा उन लोगों को ज़्यादा रहता है जो कि रात को लेट नाइट तक जागते हैं, अपनी नींद पूरी नहीं करते। और हमेशा उन लोगों को भी ज़्यादा रहता है जो कि जिनकी इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा वीक हो जाती है और वो मौसमी फलों का इस्तेमाल नहीं करते। हमें मौसमी फलों का इस्तेमाल करना चाहिए, मौसमी सब्जियों का इस्तेमाल भी करना चाहिए। ये हमें वबाई अमराज से बचाता है और हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है। हमारे अंदर विटामिन सी की, विटामिन के की, विटामिन ए की, विटामिन बी की कमी की बिना पे भी हमारी कुव्वत मुदाफ़त कमज़ोर हो जाती है, जिस बिना पे हमें छींकों का आर्जे में मुब्तला हो जाते हैं। और इसके अलावा वो लोग जो कि ठंडा यख पानी, कोल्ड ड्रिंक्स, बेवरेजेस, जूसेस का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, वो लोग भी इसमें शुमार रहते हैं, क्योंकि अमूमी तौर पर उनकी कुव्वत मुदाफ़त भी वीक हो जाती है, जिस बिना पे दिमाग में गर्मी की शिद्दत ज़्यादा होती है और उस बिना पे जौन सा है छींकों का मसला आर्जा बढ़ जाता है। जो लोग धूप में काम करते हैं या गर्मी में ज़्यादा देर तक काम करते हैं, उन लोगों को भी ये आर्जा हो जाता है। आज मैं आपको वो चीज़ें बताऊंगा जो कि दिमाग की गर्मी और खुश्की को दूर करती हैं और उस बिना पे आपको छींकों का मसला रहता है। सबसे पहले नंबर पर खशकाश, मगज बादाम, मगज अखरोट और मिश्री। इन चारों चीज़ों को आप पिसाई करके हम वज़न एक एक चम्मच सुबह शाम इस्तेमाल करें। आपका छींकों का मसला और आपका नज़ला ज़ुकाम का मसला 90% इससे आपका सॉल्व हो जाएगा। वो लोग जो शहद का इस्तेमाल नहीं करते, उन लोगों को चाहिए शहद का इस्तेमाल करें। नीम गर्म पानी में शहद का इस्तेमाल बहुत हद तक मुफीद चीज़ है। 1 कप नीम गर्म पानी में 1 चम्मच शहद और आधी चम्मच हल्दी, इसको मिक्स करके कावे की सूरत में दिन में 2 से 3 मरतबा पीना, आपके छींकों का फौरी हल मौजूद है। याद रखिएगा, ये जो मैंने नुस्खा बताया है और जो ये मैंने रेमेडी बताई है, इसको यूज़ करें, अपने प्यारों के साथ इसको ज़रूर शेयर करें। मुझे दुआओं में याद रखिएगा। मैं आपका मेज़बान, आपका अपना हकीम। अस्सलाम वालेकुम।